अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है उमैर जुल्फ़कार और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सेल सिटी मोबाइल। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी तमाम नए आने वाले व्यूवर से गुजारिश है कि आप हमारे इस मुनफरिद से यूट्यूब चैनल सेल सिटी मोबाइल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को क्लिक करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। Let's see what I've got inside. Time to hit the road. Bye. आज की हमारी वीडियो बड़ी स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज हम ओप्पो की फ्लैगशिप डिवाइस ओप्पो रेनो 4 को अनबॉक्स करने वाले हैं। काफ़ी दिन से हम इस डिवाइस का वेट कर रहे थे, तो ये आज ही हमारे पास पहुंची है। आज हम इसे अनबॉक्स करेंगे। फाइनली गैलेक्टिक ब्लू के कलर के अंदर ओप्पो रेनो 4 डिवाइस हमारे हाथ में है। ये मॉडल ओप्पो ने बड़ा ही स्लिम एंड स्मार्ट डिज़ाइन के अंदर दिया है। आपको कैमरे में नज़र आ रहा होगा, इसकी बॉडी का जो कलर है गैलेक्टिक ब्लू, ये ओप्पो ने फर्स्ट टाइम अपनी किसी डिवाइस में दिया है। इससे अपने इस मॉडल के अंदर ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया है। आपको स्क्रीन के अंदर नज़र आ रहा होगा तीन कैमरों में से जो इसका मेन कैमरा है वो है 48 मेगापिक्सल। 48 मेगापिक्सल मेन कैमरे के साथ कंपनी ने 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड कैमरा दिया है। अल्ट्रा वाइड के मतलब मैं अपने व्यूवर्स को बताता चलूँ कि अल्ट्रा वाइड से मुराद ये है कि अगर किसी भी क्राउड या किसी भी जगह पे अगर आप एक बड़े एंगल में पिक्चर लेना चाहते हैं तो वहाँ 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड कैमरा आपकी मदद करेगा। अल्ट्रा वाइड के बाद कंपनी ने एक थर्ड कैमरा दिया है जो डेप्थ सेंसर है। डेप्थ सेंसर 2 मेगापिक्सल का है। वो जब भी हम अपनी पिक्चर के अंदर बुके मोड यूज़ करते हैं तो उस वक्त हम डेप्थ सेंसर हमारे काम आएगा। ये ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ हमारे पास गैलेक्टिक ब्लू कलर के अंदर ओप्पो रेनो 4 मौजूद है। कैमरे के बाद हम इसके प्रोसेसर और रैम की तरफ आएंगे क्योंकि जब भी कोई पाकिस्तान में नई डिवाइस आती है तो कस्टमर की कंसंट्रेशन फौरी उसकी रैम और उसके प्रोसेसर के बारे में होती है। तो कंपनी ने अपने इस मॉडल के अंदर रैंडम एक्सेस मेमोरी 8GB यूज़ की है। प्रोसेसर की जो चिपसेट कंपनी ने यूज़ की है वो स्नैपड्रैगन की है, जो दुनिया की टॉप कंपनी है। और इसके अलावा जो कंपनी ने इसकी रीड ऑनली मेमोरी रखी है वो 128GB। ओप्पो कंपनी ने फर्स्ट टाइम अपने इस मॉडल के अंदर 65 वोल्ट फास्ट चार्जिंग यूज़ की है। इसकी जो बैटरी है वो 4000 mAh की है। इसके अंदर जो चार्जर कंपनी ने दिया है वो 65 वोल्ट फास्ट चार्जर है। उस चार्जर की वर्किंग क्या है, जब आप उस चार्जर को इस डिवाइस पे लगाते हैं तो फर्स्ट 15 मिनट के अंदर ये मॉडल 65% बैटरी को चार्ज कर देता है। और अगर आप उस चार्जर के साथ इस मॉडल को 30 मिनट लगाते हैं तो आपकी बैटरी 100% चार्ज होगी। फाइनली अब हम ओप्पो रेनो 4 के दो बड़े मेन फीचर्स, इसके हाईलाइटेड फीचर्स के बारे में बात करेंगे जो हम वीडियो के एंड पे करना चाह रहे थे। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने आपको जब कैमरे का ट्रिपल सेटअप बैक का बताया तो हमने इसके फ्रंट कैमरे के बारे में आपको नहीं बताया। कंपनी ने इस मॉडल के अंदर आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे फ्रंट पे 2 कैमरे यूज़ किए हैं। जो 2 कैमरे हैं उसमें मेन कैमरा कंपनी ने जो यूज़ किया है वो 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैम है। 32 मेगापिक्सल फ्रंट कैम के साथ कंपनी ने जो सेकंड कैम यूज़ किया वो 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर है, जो बैक कैमरे की तरह फ्रंट कैमरे में भी बुके मोड। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो आप हमारे इस मुनफरिद यूट्यूब चैनल सेल सिटी मोबाइल को सब्सक्राइब करना, हमारी वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलिएगा ताकि हमारी मज़ीद इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक पहुँचती रहें। शुक्रिया।